मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का कारण बने कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मा के डायरेक्टर गोविंदन रंगनाथन की गिरफ्तारी हो गई है। मामले में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बनाई गई एसआईटी की टीम ने बुधवार रात चेन्नई में दबिश देकर रंगनाथन को पकड़ा। एसआईटी ने कंपनी से महत्वपूर्ण दस्तावेज, दवाओं के नमूने और प्रोडक्शन रिकॉर्ड भी जब्त किए हैं। बता दें, रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम था। वह अपनी पत्नी के साथ फरार चल रहा था। चेन्नई में रंगनाथन का बेंगलुरु राजमार्ग पर स्थित 2000 वर्ग फुट का एक अपार्टमेंट भी सील कर दिया गया है। छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने बताया कि एसआईटी रंगनाथन को चेन्नई कोर्ट में पेश कर ट्रांजिट रिमांड मांगेगी। इसके बाद उसे छिंदवाड़ा लाया जाएगा। उधर कफ सिरप पीने के बाद किडनी फेल होने से जान गंवाने वाले बच्चों की संख्या बढ़कर 24 हो गई है। 8 अक्टूबर की दरमियानी रात छिंदवाड़ा की उमरेठ तहसील के पचधार गांव में 3 वर्ष मयंक सूर्यवंशी ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। वह 25 सितंबर से नागपुर मेडिकल कॉलेज में भर्ती था।